चलो दोस्तों, पहले मैं ये गेट खोल लेता हूँ ताकि मेरा एक दो साथी आ जाए। चलो साथी बढ़ाने वाला तो नंबर आ गया। चलो अभी इसको मैं ले लेता हूँ। और मेरा देखो साथी कितना बढ़ गया है। अरे ब्लू ड्रेस वाले, तूने तो बहुत बड़ा गलती कर दिया ये गेट खोल के। देखो अब हम लोग का कितना बड़ा झुंड आ रहा है तेरे को मारने के लिए, और साथ में दो दो बॉस भी आ रहे हैं। बताओ तुम कैसे बच पाओगे। अरे दोस्तों, ये लाल ड्रेस वालों के बातों में मत आना, ये तो मेरा चुटकी का खेल है। देखो अब मैं ये लोग को कैसे मारता हूँ। अब ब्लू ड्रेस वाले, तेरा इतना हिम्मत हम लोग को मारेगा? ये ले, अब आएगा मेरे सर पे।